ठंड आते ही लोग बस कंप्लेंट करते रहते हैं, गला दुख रहा है। पर सच बताऊं, इतने नखरे दिखाने से बेहतर है एक सिंपल सी चीज ट्राई करो। आज मैं बना रही हूँ होममेड स्ट्रेप्सिल्स स्टाइल कैंडी। हाँ, वही जिसे लोग सिर्फ केमिस्ट से लाने का आलस करते हैं। बस थोड़ा सा जिंजर जूस, हनी, लेमन और गुड़ स्लो फ्लेम पर पकाओ जब तक कि गोल्डन सिरप ना बन जाए। फिर बॉल्स की तरह टॉफी शेप दो और लो, विंटर्स का नुस्खा रेडी। जब बाकी लोग सिर्फ रोते रहेंगे, तुम स्मार्टली अपनी इम्यूनिटी लिख लिख कर बूस्ट करते रहोगे। विंटर थ्रोट ड्रामा खत्म, कैंडी थेरेपी शुरू। ट्रस्ट मी, इट टेस्ट लाइक हेवन एंड एंजॉय।